हमने कभी सोचा नहीं था स्वयं के हाथों से इंजन को खोलना पड़ेगा। चलो बताता हूँ पूरी बात। बात है 1 फरवरी 2025 की सुबह के 7:30 बजे स्कूल से कॉल आता है, स्कूल में आधार कार्ड दे के आना है। इसीलिए मैं बैग में आधार कार्ड रखकर बाइक को लेकर और रास्ते में से दोस्तों को बिठाकर आ जाता हूँ स्कूल में पहुंचकर और अपने काम कंप्लीट कर मुस्कुराते हुए हम वापस आ जाते हैं घर आकर देखता हूँ पापा ने इंजन को खोल दिया है। क्यों? न्यू ऑयल को हम एक तसले में रख लेते हैं और हम ये सब न्यू ऑयल को डालेंगे, जो कि अभी न्यू का 20-30 है। और पापा ऑयल को इंजन में डाल देते हैं। इंजन में ऑयल डालने के बाद जो हमने इंजन खोला था उसे पापा दोबारा नीचे से कस देते हैं। सब्सक्राइब फॉर माय यूट्यूब चैनल, सी इन द नेक्स्ट व्लॉग। राधे राधे।